हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने प्यारे चैनल एम सेंटर गेमिंग चैनल पर। जो अभी हम इस बाइक को ले जाने वाले हैं 400 प्लस स्पीड पर। तो वीडियो लास्ट तक देखना, क्योंकि 400 प्लस स्पीड करना इस बाइक में एकदम ऐसा मान लीजिए हवा से बात करते हैं। अभी तो लो एक्सीडेंट हो गया, शिट यार, ये तो अभी क्रैश हो गई थी। चलो भाई दोबारा ट्राई करते हैं 400 प्लस पहुंचाने की। ठीक है, अभी देखते हैं। अभी स्पीड हो गई है 250 प्लस, 270 प्लस, 290, ओ 300 प्लस हो गई। अभी गाइस देखो 300 प्लस स्पीड चली गई इस बाइक की। अभी हमें इसको 400 प्लस पे टच कराना है। 400 प्लस, हो जा हो गए भाई। देखो ये, ओ शिट यार, लो क्रैश हो गई।